डेयरी फार्मिंग करना चाहते हो तो ये बातें आपको जरूर ध्यान में होनी चाहिए। तो पहले आप ये समझ लीजिए डेयरी फार्मिंग एक बिजनेस है और बिजनेस में प्लानिंग सबसे जरूरी है। आपको तय करना होगा कि कौन सी गाय या कौन सी नस्ल की भैंस आपको रखनी है और दूध कहाँ बेचना है। अब बात आती है चारे की। चारा आपको सस्ता और अच्छा चारा कहाँ मिलेगा, ये सबसे जरूरी चीज़ है। फिर बात आती है गाइडेंस की। अच्छी गाइडेंस के लिए आपको किसी भी एक आसपास के डॉक्टर या किसी अन्य डेयरी फार्मर से सलाह लेनी बहुत जरूरी है। बात आती है कितने पशु से आपको शुरू करना चाहिए। आपको शुरू करना चाहिए 1 या 2 या लास्ट 5 पशु से, जिससे कि आप अच्छे से मैनेज कर पाओ। बात आती है पशु की सेहत की। अगर पशु स्वस्थ नहीं रहेगा तो दूध नहीं देगा, और दूध नहीं देगा तो आपका फार्म नुकसान में चला जाएगा।